तो नमस्कार, मैं डॉक्टर सुबोध जैन। आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्लिकिंग साउंड्स ऑफ जॉ या जॉ क्लिक्स के बारे में। हम लोगों ने कई बार महसूस किया है ज़िंदगी में कि मुंह को खोलते समय कान के सामने वाले हिस्से में कई बार क्लिक का आवाज़ हमें सुनाई देता है, जो ऐसा लगता है कि दो हड्डियां, दो बोन्स आपस में रगड़ खा रही हैं। कई बार हम लोग इग्नोर कर देते हैं या कई बार कुछ लोग चिंता में भी आ जाते हैं कि ये वास्तव में क्या कारण है इसका, और क्या वास्तव में ये कोई बीमारी है या अपने आप ठीक हो जाएगी। तो जॉ क्लिक्स या क्लिकिंग साउंड्स या जॉ पॉप्स, जिस भी नाम से हम लोग पुकारें, हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, वस्तुतः होता क्या है कि हमारा जो जॉ है, इसका नीचे का जो बोन है यह मैंडिबल कहलाता है, और स्कल का जो बोन है, इन दोनों के बीच में एक जॉइंट होता है, टेम्पोरल भाग और मैंडिबल के बीच में, जिसे टेम्पोरो मैंडिबुलर जॉइंट भी कहते हैं। This is also called as TMJ in short, temporomandibular joint। इसकी शेप कुछ इस तरह से होती है कि ऊपर का स्कल का भाग होता है और उसके नीचे ये मैंडिबल का हेड होता है, और ये इस तरह से मूव करता है। एक बॉल एक सॉकेट के अंदर है और मूव कर रही है। ये आपस में मांसपेशियों के थ्रू जुड़े होते हैं, मसल्स के थ्रू। एक सामान्य सी भाषा में हम लोग बात कर रहे हैं जिससे सब लोग समझ सकें। तो ये जो मसल्स होती हैं, इनकी एक प्रॉपर्टी होती है जिसे लैक्सिटी भी कहते हैं। जैसे इलास्टिक की एक प्रॉपर्टी होती है ना, इलास्टिसिटी, कि इलास्टिक को कितना हम लोग स्ट्रेच कर सकते हैं, कितना वो स्ट्रेच हो सकती है, रिलैक्स होती है। तो इसी तरह से मसल्स की लैक्सिटी होती है। तो कई बार जब स्ट्रेस की कंडीशंस होती हैं, तनाव के कारण होते हैं, तब इसकी लैक्सिटी में अल्ट्रेशंस आ जाते हैं। केसेस क्या होते हैं, जैसे कोई स्टूडेंट है जो एग्ज़ाम दे रहा है, किसी को नींद कम आ रही है, ऑफिस का स्ट्रेस है या घरेलू स्ट्रेस है। मैं इसे आज के मॉडर्नाइजेशन का बाय प्रोडक्ट भी बोलता हूँ, स्ट्रेस को, कि जो भी आधुनिकरण है उसका एक बाय प्रोडक्ट हम लोगों को, ह्यूमंस को मिला है, जो एक तनाव स्ट्रेस के रूप में डेली डे टू डे लाइफ में लगभग सभी इसको फील करते हैं। तो ये स्ट्रेस के कारण जो मसल्स की लैक्सिटी में अल्ट्रेशंस आ जाते हैं, उसी के कारण ये कई बार एकदम से बोन जब मूव करता है तो क्लिक की आवाज़ के साथ में वो कहीं पर अटक जाता है या एक झटका खा लेता है, हम लोग सामान्य भाषा में समझें, और इसी को हम लोग जॉ क्लिक्स के नाम से जानते हैं। कई बार क्या होता है, जब ये तकलीफ बढ़ती जाती है, लैक्सिटी में अल्ट्रेशन लंबे समय तक हो जाता है, तो ये मूवमेंट करते करते बोन अटक जाती है ऊपर के जॉ से निकल के, जॉइंट से। इसको लॉक जॉ भी बोलते हैं। कंडीशन में मुंह खुला का खुला रह जाता है इस प्रकार से, और फिर ऐसे समय पर डॉक्टर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो ये डॉक्टर्स की ज़रूरत नहीं पड़े, जॉज में पेन भी नहीं हो, तो हम लोग इसके लिए क्या कर सकते हैं। पहली चीज़ आप लोग सभी समझ गए होंगे कि तनाव से मुक्त जीवन हमें जीना है। भाई सब लोग जानते हैं, भाई नींद पूरी लेनी है, स्ट्रेस कम लेना है, मानसिक स्वास्थ्य अपना अच्छा रखें, सब सामान्य सी बातें हैं। लेकिन ये अगर क्लिकिंग साउंड हो जाता है डे टू डे लाइफ में, अगर हम लोग स्ट्रेस फ्री नहीं रह पाते हैं, तो फिर क्या करें। तो मैं सिंपल से आपको कुछ एक्सरसाइजेस बताऊंगा जो आपको इसमें हेल्प करेंगी। पहली चीज़ है, खान पान में हमको एंटीऑक्सीडेंट्स का प्रयोग बढ़ा देना है। एंटीऑक्सीडेंट प्राकृतिक रूप से आपको ग्रीन टी में मिल जाता है, लेमन्स में है, टमाटोज के अंदर है, पपीते के बीज हैं, और भी आप गूगल पे सर्च करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी जो प्राकृतिक रूप से एंटीऑक्सीडेंट्स का काम करती हैं। तो उनका सेवन बढ़ा दें। साथ में जब भी आप खाना खा रहे हैं तो आपको खाना धीरे धीरे चबा के खाना होगा। टीवी वगैरह मत देखिए, क्योंकि कई बार क्या होता है, हम लोग बहुत फास्ट मूवमेंट्स कर जाते हैं। तो ये फास्ट मूवमेंट्स में जॉज, जब भी आप खाना चबा रहे हैं तो ये जॉज में कान के सामने वाले हिस्से में आप देखेंगे TMJ है, मुंह खोला तब आपको उभार फील होता है, दैट इज टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट। ठीक है, तो ये मसल्स का मूवमेंट खाना चबाते समय होता है। तो खाना खाते समय भैया केवल खाना खाओ, दूसरा काम मत करो, धीरे धीरे खाना चबाइए। अगर आपको क्लिकिंग साउंड्स आ रही है तो आप हार्ड बाइटिंग भी कम कर दें, जितना हो सके सॉफ्ट डाइट लें, फाइबर्स के साथ लें और धीरे धीरे चबाएं। दूसरी चीज़ होती है, जब भी आप यॉन कर रहे हैं मतलब उबासी ले रहे हैं, तो यॉनिंग के समय आपको यहाँ पर जॉ को सपोर्ट दे देना है कि मुंह पूरी तरह से एकदम से बड़ा नहीं खुले, ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करें, क्योंकि मस्त जैसे इलास्टिक नहीं खराब हो जाती है पुरानी, पूरा खींचा तो टूट जाती है, तो उसी प्रकार से ज़्यादा जबड़ा खोलते समय आपको सपोर्ट करना है। जोर से अगर शाउट कर रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, तो कोशिश करें पहली बात तो कि चिल्लाना ही नहीं है, और ऐसी ज़रूरत भी होती है तो जॉस को आपको सपोर्ट हर समय करना है, उबासी लेते समय भी और बहुत हार्ड बाइट करते समय भी। एक और चीज़ है कि गुनगुने पानी के अंदर कपड़े को निचोड़ के आप अपने टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट के ऊपर सेक करें।
फिर उसके बाद दूसरी बार आप ठंडे पानी में कपड़ा निचोड़ के करें, मतलब हॉट और आइस कोल्ड फर्मेंटेशन आपको अल्टरनेटिवली करना है, लेकिन ये सूखा नहीं रहे, इट शुड बी मॉइस्ट। तो आप हॉट पैक और साथ में आइस पैक भी यूज़ कर सकते हैं। और एंटीऑक्सीडेंट आप ले रहे हैं, आइस पैक्स वगैरह आप यूज़ करेंगे, अल्टरनेटिवली मसाज कर रहे हैं हॉट पैक और आइस पैक से। और साथ में आपको अपना सपोर्ट करके रखना है जॉ को। अगर तकलीफ बढ़ती है तो पेन किलर्स का यूज़ आप कर सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह के साथ में। और साथ में जो कोई भी दंत चिकित्सक या TMJ का जो एक्सपर्टाइज है उनको आपको अपना एक बार कंसल्ट कर लेना होगा। तो स्ट्रेस फ्री लाइफ जीते रहें। लॉक जॉ को मैंने आज आपको समझाने की कोशिश की है सिंपल वर्ड्स के साथ में, और इससे कैसे बचना है वो भी इम्पॉर्टेंट है। तो मेन चीज़ आप समझ गए होंगे कि भरपूर नींद और तनाव मुक्त जीवन अगर आप जीते हैं तो इस तरह की परेशानियों से बच सकते हैं। तो इसी तरह से अटैच रहें। थैंक यू वेरी मच।